क्या आपके घर में भी कोई खराटे मारता है? तो ये वीडियो आपके लिए है। मैं हूं डॉक्टर शर्मा होम्योपैथी लुधियाना से। सबसे पहले समझते हैं खराटे या स्नोरिंग होती क्या है। स्नोरिंग तब होती है जब सोते वक्त सांस का रास्ता पार्शियली ब्लॉक हो जाता है, हवा स्मूथ फ्लो नहीं कर पाती और वाइब्रेशन की वजह से आवाज आती है, जिसे हम स्नोरिंग कहते हैं। क्या स्नोरिंग गहरी नींद का साइन होता है? नहीं, स्नोरिंग का मतलब होता है डिस्टर्ब्ड ब्रीदिंग, ना कि अच्छी नींद। क्या सिर्फ मोटापे वाले लोग ही स्नोरिंग करते हैं? नहीं, पतले लोग, बच्चे और जवान भी स्नोरिंग कर सकते हैं। नेजल एलर्जी, साइनस, डिविएटेड नेजल सेप्टम या माउथ ब्रीदिंग की वजह से। क्या बच्चों की स्नोरिंग नॉर्मल होती है? बिल्कुल नहीं। बच्चों में स्नोरिंग एनलार्ज्ड टॉन्सिल्स, एडिनॉइड्स या एलर्जी का साइन हो सकता है, जो उनकी ग्रोथ, इम्यूनिटी और कंसंट्रेशन को अफेक्ट करता है। कब स्नोरिंग डेंजरस हो जाती है? जब स्नोरिंग रोज हो, जोर से हो और दिन भर नींद, थकान या चिड़चिड़ापन हो। ये ऑब्स्ट्रक्टिव स्लीप एपनिया का इंडिकेशन हो सकता है। स्नोरिंग को नॉर्मल समझना बंद कीजिए। अगली वीडियो में जानेंगे कि कैसे पता लगे कि स्नोरिंग बॉडी को नुकसान पहुंचा रही है या नहीं, और इसके मैनेजमेंट टिप्स। सो कीप वॉचिंग डॉक्टर शर्मा's होम्योपैथी। स्टे सेफ, स्टे हेल्थी।